आज मैंने एक बहुत ही अस्थिर, अनस्टेबल रसायन बनाने का फैसला किया है, जिसे मैंगनीज हेप्टोनक्साइड कहते हैं। इसे बनाने के लिए बस मुझे सल्फ्यूरिक एसिड लेना होता है और फिर उस पर पोटेशियम परमैंगनेट छिड़कना होता है। इससे एक गहरे हरे रंग का गुस्सैल सा तरल बनता है, जो सिर्फ छूने मात्र से ही अपने आप टूटकर डीकंपोज होकर प्रतिक्रिया कर सकता है। यह लगभग किसी भी जैविक ऑर्गेनिक चीज के साथ तेजी से प्रतिक्रिया करता है, और यही ये कॉटन बॉल रुई के साथ करता है। तरल पदार्थों के साथ यह और भी ज्यादा उग्र हो जाता है, और यह इथेनॉल तथा एसीटोन के साथ ऐसा व्यवहार करता है